साहेब। साहिब बंदगी सतनाम। हाँ साहब, आप बड़ी कृपा है आपकी कि आपका मतलब आप स्वयं परमात्मा हो, क्योंकि आपका सत्संग सुनते सुनते इतना मतलब कि अब क्या बताऊं महाराज, आप स्वयं जो है मतलब जैसे सूरत बांध स्थिर करो आठ पर हजूर। अच्छा। अरे गुरुजी अब क्या बताएं हमको तो जैसे ही मतलब यकीनी नहीं बताओ, परमात्मा मेरे अंग संग है हमेशा। इससे कोई मतलब नहीं है, न खाता है न पीता है, ये तो मन का सारा खेल है। बिल्कुल मन माया का खेल है ये सब। गुरुजी आप मतलब कबीर पर इतने लोग हैं ना, इतना मतलब पढ़ते कबीर देख, लेकिन उनको समझ में नहीं है मतलब क्या मतलब जैसे भटके हुए। लेकिन गुरुजी आप बड़ी कृपा किए, आप दाता कृपा करो, हर घाट में सबको मतलब जगा दो, क्योंकि आप स्वयं परमात्मा हो। आप तो कहते नहीं, लेकिन आप स्वयं हो तभी सबको जगा दे रहे हो। बिल्कुल जगाएंगे, चिंता क्यों कर रहे हो? अरे गुरुजी आप मतलब हमने बहुत उसमें गए देखे, लेकिन आप तो कहे न बरसे कंबल भीगे पानी, कबीर दास की उल्टी बाई। अब गुरु सही है, सब सीधा जा रहा। आप तो मतलब बोले पीछे करके चलो, आप स्वयं हो। बिल्कुल। अब कहना कि मतलब हरि मेरा मुझे जपे, मैं पाऊं विश्राम। अरे गुरुजी, हाँ गुरुजी इतना आनंद है क्या बताएं। ये तो हम आपसे बिना कुछ ना, क्योंकि आप बोले ना दो अक्षर का भेद बतावे, एक अक्षर छुड़ावे एक अक्षर लखावे, तब प्राणी निज घर के। दो अक्षर वही गुरुजी आपने कहा था, सत्य असत्य। बिल्कुल। हाँ गुरुजी बहुत बड़ी कृपा है। आप गुरुजी मतलब देखो मतलब मैं दास कहाँ तक पहुँचा है, देखो आप कृपा करो मतलब आपको जो है। बहुत बढ़िया, विवेक जग गया आपका। कहाँ रहते हो आप? हम गुरुजी हम जौनपुर में। आपसे गुरु दो बार बात हुई, जो सीटी बज रही थी आपसे कहा था। अच्छा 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 अच्छा, ओके ठीक। हाँ जीआरएस तेज बहादुर जिला जौनपुर। बहुत बढ़िया गुरुजी वो सीटी जो है मतलब कभी अभी भी बज रही, कभी तेज कभी स्लो। हाँ यही माया है, जो तेज और स्लो हो जाए वही माया है, जो कम और ज्यादा हो जाए वही माया है, समझे? तो महाराज ये सीटी कब बंद हुआ, ऐसा और कुछ आगे क्या होगा कुछ? ये सीटी बंद होगी जब सार शब्द का भेद मिल जाएगा, उसके बाद जब सूरत आगे बढ़ेगी तो सीटी पीछे रह जाएगी। हाँ गुरुजी सही कह रहे। हाँ गुरुजी जैसे सूरज मतलब सूरज ऐसे मतलब हम हमेशा कुछ करते हैं, लेकिन जैसे ध्यान सुरती में हमेशा रहता है। बिल्कुल रहेगा। जैसे मतलब न चाहते हुए भी मतलब इसी में रहता है। जैसे मन जैसे कहते हैं ना मन से पढ़ो, अब मन इसी सुरती में लगा है। मन चल रहा है, मन गुस्सा आता है, मन क्रोध आता है, मन लालच आता है, लेकिन ये सुरती बराबर देखती है। लेकिन मतलब यहाँ सुरती गुरुजी सुरती मतलब आत्मा होता है ना, आत्मा ही परमात्मा ना। सूरत का मतलब जीव होता है, कोई बात नहीं आत्मा बोल दो, लेकिन जीव आत्मा बोलो। जी जी। सूरत का मतलब होता है ध्यान। ध्यान खुद में रहे, शरीर में ना रहे, उसको कहते हैं सूरत कमल। और जब शब्द गुरु को परमात्मा कहते हैं जी। ये सूरत जब शब्द में जुड़ती है तो परमात्मा में लीन होती है। अभी ये परमात्मा नहीं है, अभी ये जीवात्मा है जी। हाँ, वो समझोगे जब धीरे धीरे और आगे बढ़ेगा काम, समझोगे जरूर। अरे गुरुजी क्या होगा तो अरे गुरुजी क्या होगा पहचान, जैसे मतलब हम इसमें तो खो तो नहीं जाएंगे? नहीं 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 नहीं, कुछ करना मत, बस सत्संग सुनते रह जाना, और कुछ मत करना, कोई ध्यान व्यान नहीं करना शुरू कर देना। नहीं गुरुजी ध्यान में सब गड़बड़ करता है। हाँ ध्यान से ही सारे गलत रास्ते पहुंच जाते हैं बिना गुरु के। हाँ गुरुजी सही बात गुरुजी। ध्यान नहीं करना, बस सत्संग सुनते जाओ, विवेक जगाते जाओ। जी गुरुजी आपने आप जी गुरु ठीक है। सतनाम।